मेरे प्यारे दोस्तों, प्यारे पाकिस्तानियों। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त सरदार अंसर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सरदार फैंसी पोल्ट्री। और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकॉन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। तो अपने प्यारे दोस्तों के लिए लेके आए हैं बहुत ही खूबसूरत ब्रीडों के चिक्स, वाइट सिल्की, ब्लैक सिल्की, बफ सिल्की और जो है वो ब्लैक मिनारका, मोटल्ड बैंटम और लवेंडर कुचीन बैंटम जैसी ब्रीडों के चिक्स जो है अपने प्यारे दोस्तों के लिए लेके आए हैं। माशाल्लाह एक्टिव हैं, तंदुरुस्त हैं, वैक्सीनेटेड हैं और इनकी एज जो है वो 8 डेज़ की है। जिस भाई को भी चाहिए वो रब्ता कर सकते हैं सरदार फैंसी पोल्ट्री से। सरदार फैंसी पोल्ट्री का कॉन्टैक्ट नंबर 0320 14 15 592 कॉन्टैक्ट नंबर है। लोकेशन हमारी रायविंड की है, रायविंड लाहौर की। कार्गो यहाँ से ऑल ओवर पाकिस्तान है। जो भाई हमारे फार्म पे आके विज़िट करना चाहे वो तो विज़िट कर सकता है और यहाँ से चिक्स हासिल कर सकता है। किसी भाई को कार्गो करवाने हैं तो कार्गो भी पॉसिबल है। तो माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत ब्रीडें हैं और हमारे पास चिक्स भी जो है वो बड़ी ज़बरदस्त क्वालिटी में अवेलेबल होते हैं, वैक्सीनेटेड होते हैं। और माशाल्लाह आप देख सकते हैं वीडियो में, ये देखें माशाल्लाह छोटे छोटे चिक्स भी जो है जैसे मोटल बैंटम के जैसे ये देखें बिल्कुल छोटे साइज़ में होते हैं मोटल बैंटम। तो सिल्की मिनारका वगैरह जो है वो चिक्स जिस भाई को भी चाहिए वो रब्ता कर सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।